और हम खटिया पे सो के अपना सारा बाल ऐसे कर लिए हैं। सुमन उधर खिड़की से झांक रही है, रोटी बना रही है और झांक रही है। हम जा रहे दूध रोटी खाने, अपना खाए ये लोग अपना अंडा और ये। मैं भी खाऊंगा दूध रोटी। क्यों, तुम अंडा खा लो। हम खा लिए अपना अंडा। कोई बात नहीं, ग्रेवी के साथ खा लेना और खा लो, कोई बात नहीं। सो गाइस कल दिखा के आए थे, लेकिन फिर भी अभी तक बाबू का खांसी ठीक नहीं हुआ। इतना तेज खांसता है ना, इतना तेज कि उसके सीने पे जोर पड़ रहा है और बेचारा सो नहीं पाता है। बहुत मुश्किल से अभी सुलाए हैं इसको। अभी भाप लगाएंगे इसको, तो मास्क है ही नहीं। अभी देखते हैं कहाँ से मास्क लाएंगे। मशीन तो है, न्यूमेलाइजर है ये वाला, तो इसको कैसे यूज़ करेंगे अभी मैं यूट्यूब करके देखती हूँ। वैसे तो यूज़ करने आता है, बट दवाई वगैरह थोड़ा सा मैं भूल गई हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, तो इसलिए मैं देखती हूँ और उसके बाद करती हूँ। तो फिलहाल फ़ोन मेरा बहुत डिस्चार्ज है, मैं इसको चार्जिंग पे लगाती हूँ और उसके बाद मैं इधर करूँगी जो भी करने का होगा। गाइस फिर बाबू को सुलाए हैं, पूरा खांस रहा है वो एकदम, मेरा दिमाग ख़राब है उसको देख के। और अभी ये मशीन वाला मैं जा रही थी भाप लगाने, तो इसका मास्क ही नहीं है, देख सकते हो। तो अभी कॉल करते हैं पापा जी को। मशीन तो मिला, बट पता नहीं, अभी ट्राई करके देखते हैं कि ठीक है या फिर कहीं ये भी ख़राब ना निकल जाए। तो पहले चेक करके देखते हैं कि मशीन ठीक है या नहीं। उसके बाद अगर मशीन ख़राब होगा तो मास्क और मशीन दोनों बोलेंगे लाने के लिए, मतलब भेजने के लिए। और अगर मशीन ठीक हुआ तो सिर्फ मास्क बोलेंगे भेज देने। तो आपके सामने चेक करके देखते हैं, रुक जाओ। मैंने मांगी थी नहीं खुशी रब से, इसका मशीन तो ठीक है, बस तो गाइस मशीन तो ठीक है, बस मास्क नहीं है। तो मास्क के लिए कॉल करके देखते हैं पापा क्या बोलते हैं कि अवेलेबल हो पाएगा या नहीं, क्योंकि बहुत तेज खांसी है, बहुत बेचैन है बेचारा। सो गाइस फाइनली भाप लगा दिया बाबू को, और भाप लगाने के बाद अभी आराम से सोया है। और जब तक ये सोया है तब तक मैं थोड़ा बाल में तेल लगा लेती हूँ, क्योंकि बहुत मेरा सर दर्द होते रहता है एनी टाइम। तो बाल में तेल लगा लेती हूँ और चेहरा वगैरह थोड़ा सा साफ कर लेती हूँ, क्योंकि नहाना तो है नहीं अभी जब तक ऑपरेशन मेरा सूखेगा नहीं अच्छे से। तो मतलब थोड़ा सा फ्रेश हो जाती हूँ मैं, और फिर बाबू उठ जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी, कुछ नहीं कर पाऊंगी मैं। तो अभी जाते हैं और फ्रेश होके आते हैं। आज अंकित भी नहीं आया सुबह से, लगता है बिजी है काम में, उसको भी बुलाएंगे फ़ोन करके। और फ़ोन भी डिस्चार्ज है मेरा, जैसा कि बताए थे सुबह। अभी फ़ोन भी चार्जिंग में लगाना है, तो मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। गाइस अभी जा रहे हैं टेलर के पास सुमन के साथ, क्योंकि उसको ब्लाउज वगैरह देना है सीने के लिए। तो दोनों चंगू मंगू भी साथ में जा रहा, रो रो के। दोनों हम दोनों अकेले जाने वाले थे, लेकिन जाते जाते दोनों साथ हो ही गया है, मतलब हो ही गई है। अभी दिखाते हैं दोनों को, देखो कुलू कुलू खाएगी, कुलू कुलू खाएगी। गैया गैया सिया गैया, देखी ना, देखेगी गैया, देखो दिखा सिया इसके साथ कितना खेल रही है। सिया लेके भाग रही है। ए पटाखे मार दो। अरे हाँ देखिए लग रहा है अभी होली। सो गाइज अभी हम मिल रहे हैं सीधा रात में आपसे। तो मैं अभी यहाँ पे चूल्हा जला दी, बहुत दिनों से बाबू को आग दे नहीं रही हूँ मैं, क्योंकि चूल्हा टूट गया था तो आग भी नहीं जला रही थी। तो अभी आलू पराठा बनेगा, तो सुमन आलू उबाल के रखी है, अभी दिखाती हूँ। तो आलू उबाल के रखी थी, तो इसे मुझे बोली छिल के रखने के लिए, तब तक मैं छील के रखती हूँ। सिया को सुलाने गई है,
और आएगी तो फिर इसको फ्राई करेगी। तब तक देखो मेरा चूल्हा इधर पे जल रहा है, इसको बाद में इसी में डाल देंगे। तो पता नहीं ये न्यू चूल्हा है, ये इसमें जलेगा आग अच्छे से या नहीं, पता नहीं, मुझे अच्छे से बना नहीं है, पर कोई नहीं, ट्राई करके देखते, नहीं तो फिर लास्ट में गैस पे ही बनेगा। तो स्टार्ट कर लिया, बाद में तो कर ले ली तब। देखिए गाइस, इसका नाम है गेड़ी। मार वो बोनी। अरे कि तुम ज्यादा एना देखिए, या तो नहीं प्यार दुलार करे तो उछोड़े लगी। आजकल ढेर वो हांग रहा है इतना मन दे। हां मैं साथ दुलार कर ले, जुंटिया बेचारा ना छोड़े, सही छोड़े। कौन जुमर से ये दन दिया धरी दे लिया ना। तीन क्या को दे, 5-6 दे आगे नहीं तो नहीं क्या मिला। सो इस फाइनली रात हो गई और खाना वाना हमने खा लिया और अभी जा रहे रात 3 टाइम भाप लगाना था बापू को अभी 5 दिन तक, तो 2 टाइम मैंने लगा दिया, अभी रात में लगाती हूँ। तो चलो देखो मैं कैसे लगाती हूँ उसको। अभी सोया है वो, तो हो सकता है रोएगा भी, लेकिन रिलैक्स लगता है लगाने के बाद। तो चलो लगाते हैं उसके भाप, उसके बाद पानी पियेंगे और सोएंगे, क्योंकि खाना खा लिया है मैंने, पानी नहीं पिया अभी तक।